हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे वीडियो में। आज हम जानवरों के नाम हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में सीखेंगे। तो तैयार हो जाइए और चलिए शुरू करते हैं। दिस इज अ डॉग। इसे हिंदी में कुत्ता कहते हैं। दिस इज अ कैट। इसे हिंदी में बिल्ली कहते हैं। दिस इज अ लायन। इसे हिंदी में शेर कहते हैं। दिस इज एन एलिफेंट। इसे हिंदी में हाथी कहते हैं। दिस इज अ मंकी। इसे हिंदी में बंदर कहते हैं। दिस इज अ हॉर्स। इसे हिंदी में घोड़ा कहते हैं। दिस इज अ डियर। इसे हिंदी में हिरन कहते हैं। दिस इज अ गोट। इसे हिंदी में बकरी कहते हैं। दिस इज अ वुल्फ। इसे हिंदी में भेड़िया कहते हैं। दिस इज अ बेयर। इसे हिंदी में भालू कहते हैं। दिस इज अ फॉक्स। इसे हिंदी में लोमड़ी कहते हैं। दिस इज अ कैमल। इसे हिंदी में ऊंट कहते हैं। दिस इज अ काउ। इसे हिंदी में गाय कहते हैं। दिस इज अ राइनोसरस। इसे हिंदी में गैंडा कहते हैं। दिस इज अ रैबिट। इसे हिंदी में खरगोश कहते हैं। दिस इज अ डोंकी। इसे हिंदी में गधा कहते हैं। दिस इज अ बैट। इसे हिंदी में चमगादड़ कहते हैं। दिस इज अ शीप। इसे हिंदी में भेड़ कहते हैं। दिस इज अ माउस। इसे हिंदी में चूहा कहते हैं। दिस इज अ पिग। इसे हिंदी में सूअर कहते हैं। दिस इज अ स्क्विरल। इसे हिंदी में गिलहरी कहते हैं। दिस इज अ बफलो। इसे हिंदी में भैंस कहते हैं। ऐसी ही शानदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें। धन्यवाद।